बना रही हूँ बहुत ही सिंपल आलू पराठा। ये बहुत झटपट बन के रेडी हो जाएगा। आलू उबले हुए मैंने स्मैश कर लिया, इसमें मैंने दरदरी कूटी हुई धनिया डाल दिया, अजवाइन, जीरा, मिर्ची पाउडर डाल दिया है। उसी के साथ में घिसा हुआ अदरक, प्याज, हरी मिर्ची और खूब सारा धनिया डाल दिया है। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लिया है। आपको एक रोटी की तरह बेल लेनी है या कटोरी बना लेना है, उसमें ये स्टफिंग आपको भर लेनी है। स्टफिंग आप ट्राई करना बहुत अच्छी तरीके से भरने का, नहीं तो अगर आप कम भरेंगे तो आपको ऐसे लगेगा आप आटा खा रहे हैं। अच्छी तरीके से आप इसमें आटा लगा के इसको प्रेस कर दीजिए तो मसाला आपका चारों तरफ फैल जाएगा। यहाँ पे मैंने इतना तीख रखा है, पराठा मोस्टली तीखी अच्छा लगता है। यहाँ पे मैंने इसको अच्छी तरीके से सेक लिया। मैंने घी डाल के सेका है, आप तेल या बटर डाल के सेक सकते हैं। बस इंजॉय करिए इसे दही के साथ और ग्रीन चटनी के साथ। ग्रीन चटनी की रेसिपी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी।